सर्दियों की स्पेशल चाय बनाने की रेसिपी। सर्दियों में सर्दी खांसी जुकाम के लिए चाय कैसे बनाई जाती है। आधा कप पानी लेते हैं। इसके बाद इसको गर्म करते हैं। इसमें एक लौंग, 2 तुलसी के पत्ते और अदरक और दालचीनी। इसको पहले पानी में पकाते हैं। पानी गर्म हो गया है। अब इसमें हमें सबसे पहले चाय की पत्ती डालनी है। 2 चम्मच चाय की पत्ती डालो। इसके बाद में ये दालचीनी है, इसमें से सिर्फ 1 चुटकी दालचीनी डालनी है। दालचीनी सिर्फ 1 चुटकी भर के डालें, ज़्यादा नहीं डालें। इससे कफ, जुखाम, खांसी में आराम मिलता है। ये मैंने अदरक ली है। ये इतनी सी अदरक है, छोटे छोटे 3 टुकड़े हैं। इसको डाल दिया। 2 पत्ते तुलसी के हैं। ये मैंने ताज़ा पत्ती लिए। चाय में बॉयल आ रहा है, उबाल आ रहा। इसी समय इसमें 1 कप दूध डालेंगे। ये कप है। इसमें हमें 3 कप चाय बनेगी। 1 कप दूध, आधा कप पानी। आप जिस क्वांटिटी में बना रहे हो क्वांटिटी का थोड़ा ध्यान रखें। चाय में बॉयल आ गया है। इसी समय अदरक और तुलसी का पत्ता डालें। इससे पहले अगर हम अदरक डालते हैं तो उससे दूध, चाय का फटने का डर रहता है। ठंडे दूध में अदरक कभी नहीं डालें। दूध के बॉयल होने के बाद ही अदरक डालें। अब इसको थोड़ी देर उबलने दें अच्छे से। चाय को इस तरीके से उबालें, कम से कम 5 मिनट कम आंच पे, धीमी आंच पे उबालें। इसको अच्छे से बॉयल होने दें, तभी जाके इन सारे कंटेस्ट तभी जाके ये अदरक और दालचीनी और तुलसी के पत्ते का रस इसमें जाएगा। धीमी आंच पे बॉयल होने से इनका असर कम नहीं होता बल्कि बढ़ता है। यह चाय सर्दी की स्पेशल चाय है। इस चाय को पीने से सर्दी, खांसी, जुकाम से राहत मिलती है। तो गाइज एक बार अपने घर में बना के ज़रूर इसका मज़ा लीजिए। सर्दी, खांसी, जुकाम से राहत पाइए। तो हमारी चाय बन करके रेडी है। अब इसमें चीनी डालें अपने स्वादानुसार। मुझे कम चीनी पसंद है तो मैं इसमें कम ही डालूँगी। और इसको अच्छे से दोबारा से बॉईल होने दें। तो हमारी चाय बन करके अब रेडी है। इस तरीके से अच्छे से बॉईल होने दें चाय को। तो गाइस चाय बन करके रेडी है। अब हम इसे अब उतार लेंगे और छान लेंगे।
तो आप भी इस चाय को एक बार ज़रूर बना करके पिए। सर्दी खांसी जुकाम से राहत पाने के लिए एक बार ज़रूर पिए इस चाय को।